अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो रमज़ान मुबारक हो आप सभी को। अब चलिए अब अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, आज इस पेप्सी के साथ मैं वेल्डिंग करने वाला हूं, क्योंकि हम ये देखेंगे कि पेप्सी के साथ वेल्डिंग होता है या नहीं। क्योंकि अगर मैंने पिछली वीडियो आपने नहीं देखा है, वो वीडियो ज़रूर चेक कर लेना। उस वीडियो में मैंने नमक और पानी के साथ वेल्डिंग किया था और वो सक्सेसफुल हो गया था। अब चलिए देखते हैं पेप्सी के साथ वेल्डिंग करते हैं, पेप्सी के साथ वेल्डिंग सक्सेसफुल होता है या नहीं। तो चलिए अब चलते हैं वीडियो की तरफ। अच्छा, तो फ्रेंड्स, अब इसे हम डालेंगे इस बॉक्स के अंदर। इसके अंदर पेप्सी को इसके अंदर डालेंगे। इसके अंदर अब पेप्सी डाल चुका हूं मैं, ठीक है। अब इसे क्लोज कर देंगे यहां से। ये बहुत डेंजरस है, आप प्लीज घर पे ट्राई मत करना। ये क्लोज कर दिया। चले अब ट्राई करते हैं, वेल्डिंग करने की कोशिश करते हैं। अब देखते हैं कि वेल्डिंग होता है या नहीं। ये सक्सेसफुल हो गया। असल में मैंने जो है कभी ये ट्राई नहीं किया था फ्रेंड्स। अब ये फर्स्ट टाइम मैं पेप्सी से ट्राई कर रहा हूँ। अब इसे वेल्डिंग करने की कोशिश करता हूँ मैं। एक मिनट। तो अब ग्लासेस पहनने के बाद इसे वेल्ड करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसका मतलब ये है कि हम इस पेप्सी से भी वेल्डिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी हमारी ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं हम इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।